हे गाइस वेलकम बैक वंस अगेन। सो गाइस आ चुका है हमारे पास रेस गोल्डन प्लेजेंट का ब्रीडिंग पेयर। पता है ना गाइस, हमारे पास मल्टीपल टाइप्स ऑफ फ्लेजेंस आपको अवेलेबल हो जाएंगे। एट प्रेजेंट हैदराबाद में मेरे पास ही आपको फ्लेजेंस का कलेक्शन मिलेगा। अगर किसी को चाहिए तो पता है ना, मुझे व्हाट्सअप पर डीएम करे या कांटेक्ट करे मुझे। मैं इस तरह के ब्रीडिंग पेयर्स आप सभी के लिए लाऊंगा। जो भी शौक करना चाह रहे फ्लेजेंट का तो मुझे जल्द से जल्द कांटेक्ट करें और मुझे फॉलो जरूर करना मेरे चैनल को। गाइस इस पेयर का प्राइस है सिर्फ और सिर्फ 25,000। गाइस कंफर्म प्रूवन ब्रीडिंग पेयर है। अगर किसी को बच्चे भी चाहिए या सेमी एडल्ट चाहिए, रेड गोल्डन, येलो गोल्डन, लेडी फ्लेजेंट, क्या कुछ भी चाहिए फ्लेजेंट, तो मुझे कांटेक्ट करें और मुझे